Please subscribe Ak Electrical Technical Channel latest video update press bell icon। हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे डिजिटल मल्टीमीटर के बारे में। ये कैसे काम करता है और इसे कैसे यूज किया जाता है। तो आइए हम समझाते हैं आपको इस वीडियो के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप। डिजिटल मल्टीमीटर के द्वारा हम एसी डीसी वोल्टेज मापने और इसके द्वारा विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट चेक कर सकते हैं, जैसे डायोड, फ्यूज, कोयल, मोबाइल पार्ट्स आदि। एसी वोल्ट चेक करते समय विशेष सावधानियां रखें। हमेशा सही रेंज चुनें। अगर मल्टीमीटर डिस्प्ले 1 दिखा रहा है तो एक बार फिर चेक कर लें कि रेंज सही चुनी है या नहीं। मल्टीमीटर प्रोब को सही चेक में लगाएं। एसी डीसी करंट चेक करते समय मल्टीमीटर को हाथ में न रखें। एसी डीसी वोल्ट चेक करते समय अगर सही रेंज पता न हो तो अधिकतम चुनें। एसी वोल्ट चेक करने के लिए काले रंग की प्रोब को मल्टीमीटर के कॉमन में तथा लाल प्रोब को वी ओम में लगाएं। अब मल्टीमीटर डायल को एसी वोल्टेज पर सेट करें। मल्टीमीटर के डिस्प्ले को चेक कर लें कि वो रीडिंग 0 बता रही है। फ्रेंड्स, एसी वोल्टेज में पोलैरिटी नहीं होती है, इसीलिए एसी के सॉकेट में हम काले प्रोब को सॉकेट के एक टर्मिनल में लगाएंगे और लाल प्रोब को दूसरे टर्मिनल में लगाएंगे। आप दोनों में से किसी भी टर्मिनल में इसे लगा सकते हैं। डीसी वोल्ट चेक करने के लिए अब हम इसे डीसी वोल्ट रेंज पर सेट कर देंगे। डीसी वोल्टेज चेक करते समय प्लस माइनस, नेगेटिव पॉजिटिव का विशेष ध्यान रखें। अगर हम डीसी वोल्ट में माइनस प्लस, पॉजिटिव नेगेटिव उल्टा कर देते हैं तो ये माइनस में रीडिंग दिखाएगा। इस पिक्चर के माध्यम से आप देख सकते हैं कि कौन सी रेंज कहाँ सेट होती है। अगर आप मोबाइल पार्ट्स, डायोड, फ्यूज, कोयल या आप कोई भी सर्किट चेक करना चाहते हैं तो सबसे पहले सर्किट को अलग कर दें। फिर आप इसे बजर वाली रेंज पर आप लगाकर इसे चेक कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से आप डायोड, सर्किट, मोबाइल पार्ट्स आदि को चेक कर सकते हैं। और अगर ये डायोड या कंपोनेंटर अगर मिस्टेक होता है तो ये बीप की आवाज़ से हमको पता चल जाता है कि ये शॉर्ट है। मोबाइल पार्ट्स और सर्किट चेक करने के बारे में आपको हम विस्तार से हमारे अगले वीडियो में आपको दिखाएंगे। और दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए प्लीज़ बेल आइकन को दबाना न भूलें। फ्रेंड्स, मिलेंगे एक नई वीडियो, एक नई जानकारी के साथ।
तब तक के लिए गुड बाय।